देख सकते हैं फिर से मैं उसी के पास ये चला आया। ये रोहित भाई, अच्छा ये बताना चाहता हूँ कि सभी लोग हमसे ये कहते हैं कि रिपेयरिंग वगैरह होता है वॉच का। जी जी भाई, कोई भी घड़ी आप लेके आइए, दीवार घड़ी हो, हाथ घड़ी हो, किसी भी तरह का, किसी भी कंपनी की घड़ी कोई हो। भी घड़ी हाँ, हाँ, आपका हाँ, एकदम। कोई भी घड़ी हो। रेट क्या पड़ेगा रिपेयरिंग में? रिपेयरिंग आप 40-50 रुपए पड़ता है बस। मशीन का, अगर कुछ हुआ तो बैटरी लगेगा 20 रुपए 10 रुपए वाली अच्छा लग जाएगा। अच्छा अच्छा, तो एकदम रिपेयर एकदम अच्छा से लोग कर देंगे अपना। एकदम एकदम एकदम। ओके ये तो देखिए फिर। हमारा यहाँ पे अच्छा अच्छा सारा सामान होगा ना। ये ओके देखिए ओके। घड़ी का रिपेयरिंग मशीन बदलना है इसका। अच्छा, तो ये सब आप इधर ये रिपेयरिंग भी लोग करते हैं और आपका जी, ये हमारा सेल एंड सर्विस दोनों सबसे होता है। रेट कम है आपका ना। ओके जी भाई। ठीक है।